नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही स्पोर्ट्स चैनल पर। आज मैं आपको इस वीडियो में बात करूंगा इंग्लिश वनडे कप के बारे में। सोमरसेट वर्सेस सूर्य के बीच में जो मैच होने वाला है कल। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको अपनी ड्रीम 11 टीम दूंगा और प्ले स्पोर्ट जो काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। उससे पहले अपनी टेलीग्राम चैनल के बारे में बात कर लेता हूँ। तो दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, स्पोर्ट्स चैनल के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ मैं सबकी फाइनल टीम ड्रीम 11 प्ले स्पोर्ट फाइनल टीम आपको ही मिलेगी, क्योंकि जो टॉस के बाद जो आएगी प्ले 11 उसके हिसाब से कोई भी अनएक्सपेक्टेड चेंज होता है तो मैं अपनी टीम चेंज कर देता हूँ और एडिट करके फाइनल टीम आपको ड्रीम 11 की और प्ले स्पोर्ट की यहाँ दे देता हूँ। और भी कोई एक्स्ट्रा न्यूज़ आती है तो यही अपडेट मिलती है, क्योंकि बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है एक न्यूज़ के लिए। तो सबकी न्यूज़ यही मिलेगी, आप ज्वाइन करना चाहे कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है दोस्तों, स्पोर्ट्स चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं क्या हो सकती है मेरी प्ले 11। इस वीडियो में आपको अपनी प्ले 11 दिखाऊंगा क्या हो सकती है, और प्ले स्पोर्ट और ड्रीम 11 टीम दोनों की बात करूंगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, दोनों ने अपना 13 मेंबर का स्क्वाड अनाउंस कर दिया है। सोमरसेट और सूर्य ने चेंज हुए, एक हुआ आगे सूर्य की ओर से बेन फॉक्स जो आ चुके हैं। पिछला मैच में जेमी स्मिथ खेले थे विकेट एज ए विकेट कीपर, लेकिन बेन फॉक्स आ चुके हैं तो वो डायरेक्ट आएंगे प्ले 11 और ओपन नहीं करेंगे, मतलब मिडिल ऑर्डर बैटिंग करेंगे और काफ़ी अच्छे फॉर्म में है दोस्तों। यहाँ से मार्क स्टोनमैन है, यहाँ विल जैक्स, डीन एल्गर, फिर रोरी बर्न्स कैप्टन, बेन फॉक्स, जॉर्डन क्लार्क, रेयान पटेल, बर्ग, स्टोन मेकर, कॉलर मेकर, मॉर्निंग मोकेल। तो ये टीम हो सकती है दोस्तों सूर्य की प्ले 11। और बाकी बेंच में गैरिथ बेटी और जेमी स्मिथ को बैठाया जा सकता है। वैसे सूर्य अपना पिछला मैच और सोमरसेट भी अपना पिछला मैच हार के आ रही है। तो बात करें आज सोमरसेट की, क्या हो सकती है प्ले 11। अजहर अली ओपनिंग करेंगे। अजहर अली इसे बॉलिंग भी करते हैं एज ऑलराउंडर, कभी कभी बॉलिंग कर लेते हैं। और टॉम बार्टन विकेट कीपर, पीटर ट्रिगो, फिर जेम्स हिल्ड्रेथ, टॉम एपल, लेविस ग्रिगोरी, फिर डैन बर्मेरवे एंड जॉर्ज बाटलेट, ऑप्टन। काफ़ी अच्छे फॉर्म ऑप्टन है, ये हर एक मैच में लगातार विकेट निकाले हैं। पिछला मैच में जेमी को खिलाया गया था और कुछ अच्छे का परफॉर्म नहीं कर पाए, माइनस पॉइंट मिल गया इनको एक और। इस मैच में टीम गुणवान खिलाया जा सकता है। और यहाँ से जोश डेवी है दोस्तों, ये अब बेंच में डोमिनिक बेस हो सकते हैं। तो ये प्ले हो सकती है सोमरसेट की। 13 मेंबर के दोनों स्क्वाड अनाउंस किया है, इसी में सब खेलेंगे। चलिए बात करते क्या हो सकती है मेरी ड्रीम 11 और प्ले स्पोर्ट टीम। तो दोस्तों, ये प्ले स्पोर्ट एप्लीकेशन है, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन दोस्तों। यहाँ आपको 100 रुपीज़ तक फ्री दे रहा है खेलने के लिए। कैसे मिलेगा, जैसे आप किसी का रेफरल कोड यूज़ करके साइनअप कीजिएगा तो आपको 100 रुपीज़ मिल जाएगा आपको प्ले स्पोर्ट अकाउंट में। और ये 100 रुपीज़ आप कोई भी लिंक में लगा भी सकते हैं। इवन आपको जब भी कोई भी बोनस मिलेगा 100% इसमें बोनस यूजेबल है। ऐसा कोई भी एप्लीकेशन नहीं है जो 100% बोनस यूज़ करने देता है। आप ड्रीम 11 तो मात्र 10% ही यूज़ करने देता है बोनस का आपका। ये 100% वो भी सारे लिंक में, इवन स्मॉल लिंक में भी यूज़ करने देता है। ऐसा कोई भी, ये भी एप्लीकेशन नहीं, ऐसा कोई भी एप्लीकेशन नहीं है जो 100% बोनस सारे लिंक में यूज़ करने देता है, सिर्फ प्ले स्टोर छोड़कर। प्ले स्टोर सारे लिंक में यूज़ करने देता है, इवन स्मॉल लिंक जो 2, 3, 4 में जितनी मेंबर स्क्वाड लिंक होती है सब में देता है यूज़ करने दोस्तों। आप इसमें विनिंग का भी ज़्यादा दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये मैच ख़त्म हो चुकी है, आप देख सकते हैं टाइमिंग में बड़े आराम से मैंने विन किया। काफ़ी लो कंपटीशन है, इससे पहले भी एक मैच ख़त्म हुई अभी, पाक वुमेन वर्सेस सातवा वुमेन की भी टीम मैंने दी अपने टेलीग्राम चैनल और वीडियो में। इसमें बड़े मैंने आराम से विन किया। आप देख सकते हैं एक तरफा मैंने विन किया। पॉइंट डिफरेंस देखिए, अगर आप मेरी टीम से खेलते हैं प्ले स्पोर्ट काफ़ी अच्छा विन करें, क्योंकि मैं इसका पॉइंट काफ़ी समझ चुका हूँ। क्योंकि इसका पॉइंट सिस्टम काफ़ी डिफरेंट है दोस्तों, काफ़ी अलग भी है, काफ़ी अच्छा भी है। एक बार ट्राई जरूर कीजिए दोस्तों। एक और ख़ास बात है, आपको मात्र 5 सेकंड के अंदर में पेटीएम विड्रॉ देता है, और बैंक अकाउंट में भी 5 सेकंड अंदर विड्रॉ का ऑप्शन है, आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए क्या हो सकती है मेरी टीम देख लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ विकेट कीपर में बेन फॉक्स को पिक किया है जो कन्फर्म खेलेंगे, और कोई भी न्यूज आती है तो आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट कर दूँगा। तो ये जो टीम मैं दे रहा हूँ इसकी मात्र टीम टॉस से मात्र 10 मिनट पहले एडिट, मतलब डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी। मतलब आपको फाइनल टीम यही है इसकी,
और कोई भी नहीं जाती तो टॉस से पहले तक मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पर। तो इसमें आपको प्ले में नहीं पता चलेगी दोस्तों, क्योंकि टॉस से हमारा 10 मिनट पहले टीम मतलब डेडलाइन ख़त्म हो जाएगी। हमने ऑलराउंडर में जॉर्डन क्लार्क को पिक किया है, लेविस को पिक किया, पीटर ट्रिको को पिक किया है, और बाकी ऑप्शन में आपके पास से रिलॉफ है और रेयान पटेल है, ये उनको पिक कर सकते हैं। बाकी और सारे रिस्की कोई नहीं खेलेगा, जो स्क्वाड में अनाउंस किया वही खेलेंगे। यहाँ से मैंने बॉलर में कॉनर मैकर को, क्रेज ऑप्टन एंड यहाँ से पिक किया हूँ वेयर गे, मोने मॉकल को पिक किया हूँ। ऑप्शन में जो बोला हूँ प्लेन हूँ उनके सब से आप चेंज कर सकते हैं। और मैंने बैटिंग में विल जैक्स को पिक किया हूँ, और यहाँ से जेम्स को, डिन एल्गर और अजहर अली पिक किया हूँ। और आप जाना चाहें मार्क स्टोन में जा सकते हैं, काफ़ी अच्छे एबेल, टॉम एबेल भी है, बॉटन जो ये भी है। बाकी ये सब टीम आप बनाना चाहे कर सकते हैं, कुछ एक दो चेंजेस कर सकते हैं अपने हिसाब से। कैप्टन बात करूँ, कैप्टन में रहेंगे विल जैक्स और वाइस कैप्टन पे रहेंगे वेरिस, मैं बनाना चाहूँगा लेविस को दोस्तों। आप बेन फॉक्स को बना सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन में। तो ये टीम मैंने बना ली प्रेस स्पॉट की। चलिए बात करते हैं ड्रीम 11 टीम की। तो दोस्तों ड्रीम 11 टीम फाइनल नहीं होगी, फाइनल आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टॉस के बाद जो आएगी प्ले 11, उसके बाद आपको मिल जाएगी फाइनल टीम। तो मैंने यहाँ से विकेट कीपर में बेन फॉक्स को ही पिक किया हुआ। ऑप्शन में सिर्फ एक ऑप्शन में से बैंटन है, इनको पिक कर सकते हैं। बैटिंग मैंने एल्ड्रेट को पिक किया हुआ, अजहर अली को पिक किया हुआ, एल्गर को पिक किया हुआ। ऑप्शन में रोडी बर्न्स है, इनको पिक कर सकते हैं। टॉम एबेल इनको पिक कर सकते हैं, मार्क स्टोनमैन इनको पिक कर सकते हैं, बाटलेट भी है, इनको भी पिक कर सकते हैं। एंड यहाँ से मैंने विल जैक्स को पिक किया है। और ऑलराउंडर मैंने टॉप ऑर्डर को पिक कर लिया, ट्रिको को पिक किया, वेंडर को पिक किया हुआ है, लेविस ग्रीगो को पिक किया हुआ है। एंड आप चाहें तो जॉर्डन क्लार्क को पिक कर सकते हैं। बाकी और कोई अच्छे ऑप्शन नहीं है। बॉलिंग में मैंने क्रेज ऑप्टन को पिक किया, मोने मॉकल को पिक किया है, और यहाँ से कॉलन मैकर को पिक किया है। तो ये टीम है दोस्तों मेरी ड्रीम 11 की। कैप्टन में सेम रहेंगे विल जैक्स, वाइस कैप्टन सेम में रहेंगे लेविस ग्रीगोरी। तो इनको सेव कर लिया। ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद ही मिलेगी। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना ज़रूरी है, वहीं मिलेगी दोस्तों। ज्वाइन जल्द से जल्द कर लें। वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसे ही वीडियो पाना चाहते हैं तो मेरे बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें, इससे आपको ये फ़ायदा होगा, कभी मैं वीडियो अपलोड करूँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक एंड कीप विनिंग।